हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो आज मैं अपनी स्कूटी को लेके आया था गैस वेल्डिंग के लिए। तो मेरे एक्टिवा का साइलेंसर है, ये देख सकते हैं आप, जो पूरा ही टूट के अलग हो चुका है। पता नहीं इसको क्या दिक्कत हो रही है, हर बार टूट जाता है। तो उसको आज मैं जुड़वाने के लिए आया था, ये मेरा चंगी दोस्त। और अब मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा कि गैस वेल्डिंग कैसे होती है। तो बने रहिए मेरे साथ मेरी इस वीडियो में। सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए मेरे चैनल को। और आप सभी का कोई क्वेश्चन होता है मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। तो चलिए एंजॉय कीजिए मेरी इस वीडियो को।